साईराम चंद्र So today I would like to show you a video related to the days of the week of lesson My Fun Day, which we were discussing in the previous class, right? Okay, so do you want to watch a video? Yes, ma'am. Okay. So first, let me present my screen. Has it come? Screen has come to your children. Can you see? Yes, ma'am. Okay. Shall I play the video? Yes, ma'am. Okay. Is it audible? आवाज सब तक आ रही है? Look at my new toy train. Fine. Sound is fine. Yes, ma'am. Okay. Yes, ma'am. Now close. Everyone and listen it carefully. ठीक है? ध्यान से देखेंगे सब लोग ये वीडियो. It's very interesting. First close your mic, otherwise there will be a sound problem. फिर आपको clear नहीं होगा. Samarth, you close your mic. It is really nice, Chicky. But looks like your train does not have any fuel. Look, it is not even moving. This train is special. It will run only if we arrange its bogies correctly. Can you help me and Pasha arrange the bogies in the correct order of the days of the week? So have you understood? They are two friends and they are discussing. Pasha and what is the name of other boy? Chicky. Okay, Chicky. So they have made a train. And it is a engine. The red color का जो first part है, that is called engine. And these are the bogie. है ना? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 bogies are there. लेकिन आपको कुछ bogies खाली दिख रही हैं. This is white color, blank. है ना? This is nothing is written. यहाँ पे तो इसका name लिखा हुआ. This is Monday. This is Wednesday. This is Thursday. This is Saturday. But three are blank. तो इनको ये थ्री आपको नीचे दिख रहे हैं इनको क्या करना है द अदर बॉय इज सेइंग योर ट्रेन इज नॉट मूविंग इट मींस उसमें फ्यूल नहीं है आपको पता है ना कि अगर स्कूटर है कोई भी व्हीकल है जैसे कार है स्कूटर है बस है ऑटो रिक्शा है उन सबको चलाने के लिए उसमें कुछ डालना पड़ता है और वो क्या होता है फ्यूल होता है जैसे पेट्रोल या डीजल जो भी डालना पड़ता है तो ये फ्यूल होता है तो उसने कहा आपकी ट्रेन में फ्यूल ही नहीं है इसलिए आपकी ट्रेन चल नहीं रही है तो सेकेंड बॉय ने क्या बोला पाशा ने कि नो ये थोड़ी सी स्पेशल ट्रेन है क्यों स्पेशल है अगर इसकी बोगी सारी ये जो है इनको हम सिस्टमेटिकली ऑर्डर वाइज अरेंज करें तो क्या होगा ये ट्रेन चलने लगेगी ओके सो लेट्स लिसन क्या बोल रहे हैं वो लोग क्या बातें कर रहे हैं Drag and drop the bogies in the empty slots in the correct order of the days of the week. One minute. Huh, who is saying what? Mom, आप one बार और repeat कर सकती हो ताकि join हुई हो. बेटा अभी start हुआ है. अभी just start हुआ है. ठीक है? Just started only. One minute हुआ है. हमने तो पहले ओमकार किया वो सब बातें की अभी वीडियो तो अभी स्टार्ट हुआ है हम डेज ऑफ द वीक देख रहे हैं अभी आप ध्यान से सुनो तो जब लास्ट में समझ में नहीं आएगा तब पूछ लेना ओके हाँ ओके एक बार मैं कर देती हूँ चलो फिर से रिपीट हे पाशा लुक एट माय न्यू टॉय ट्रेन इजंट इट अमेजिंग इट इज रियली नाइस चिकी बट Looks like your train does not have any fuel. Look, it is not even moving. This train is special. It will run only if we arrange its bogies correctly. Can you help me and Pasha arrange the bogies in the correct order of the days of the week? Drag and drop the bogies in the empty slots in the correct order of the days of the week
and click done. Okay, so they are saying we have to arrange these bogies in a correct order. What is the correct order? The day's order, as we have already discussed, and you have already told me in the class what are the different days and what is the correct sequence, right? So let me ask from Yashi. Yashi hai? Open your mic, Yashi. Pass, quickly open your mic. Yes. Haan, beta. Where are you? Yes, very good. So Yashi, how many days are there in a week? How many days are there in a week? Ek hafte mein kitne din hote hain? बेटा इधर उधर क्यों देख रही हो? आपने पढ़ा है ना, हमने क्लास में पढ़ा था डेली, हम दो तीन दिन से यही कर रहे हैं, एक्टिविटी भी बनाई थी। काउंट करो आप, मंडे ट्यूसडे काउंट करके बताइए। सेवन डेज। व्हाट इज द फर्स्ट डे ऑफ द वीक? फर्स्ट डे मंडे, ठीक है, राइट। फिर बताओ मंडे के बाद क्या आता है, उसके बाद क्या आता है, सेवन डेज के नेम बोलिए। ट्यूसडे, वेडनेसडे, फ्राइडे, सैटरडे, फिर संडे। संडे है ना, तो ऐसे बोल रहे हो जैसे कुछ खाना वाना नहीं खाया हो, बीमार हो क्या आप? फिर करेक्ट भी बता रही हो, इतनी सैड होके बोल रही हो। आपको अगर आपसे कोई क्वेश्चन पूछती मैम तो आपको अच्छा लगता है या नहीं लगता है? हाँ, तो फिर स्माइल भी तो होनी चाहिए ना, ऐसे लग रहा है जैसे कि पता नहीं मैम ने कौन सी पनिशमेंट दे दी हो। ठीक है यशी, आपने करेक्ट बताया। आप मुझे बताओ कि ये जो पिक्चर है, दिख रही पिक्चर आपको अभी इंजन और ट्रेन की? हाँ? नहीं दिख रही? Yes or no? No मैम। अच्छा ठीक है, Yogalshi open your mic. Yes मैम। Can you see the picture of train? Yes. Okay, so what is written on the first bogie? क्या लिखा हुआ है Yogalshi? मंडे के बाद जो एम्प्टी बोगी है, खाली वाली, उसमें हम कौन सा वाला ड्रैग करेंगे? यहाँ पे तीन है, सो मंडे विच डे विल कम आफ्टर मंडे? ट्यूसडे। ट्यूसडे, सो वेयर इज द ट्यूसडे? रेड ग्रीन फ्राइडे, सॉरी रेड ग्रीन ब्लू, कौन सी वाली बोगी में लिखा ट्यूसडे? ग्रीन, तो इसको हम ड्रैग करेंगे और इसको ले जाएंगे और यहाँ लगा देंगे। ठीक है, वेरी गुड Yogalshi। नाउ दक्ष राज, ओपन योर माइक। दक्ष नहीं है शायद वो क्लास में। ओके ठीक है, समर्थ, समर्थ व्हाट कम्स आफ्टर ट्यूसडे? हाँ What comes after Tuesday? Which day comes after Tuesday? Wednesday. Right. Okay, close your mic, beta. आपके mic में ही बहुत problem है, इसको ठीक कराइए आप। कुछ भी बोलते हैं इतना आवाज आती है, इवन माइक ऑन करते भी इतनी प्रॉब्लम होती है। राइट, आरव। Yes, ma'am. Adam, which day comes after Wednesday? Thursday. Thursday. आपको Thursday दिख रही है ये pink color की bogie, Adam? Yes, ma'am. तो उसके बाद कैसी bogie है? खाली है ना? Empty है ना? Yes, ma'am. तो Thursday के बाद कौन सी bogie आएगी यहाँ पे? कौन सा day आएगा? Friday. Friday. कौन सा वाला है Friday? Red वाला, orange वाला या फिर blue वाला? ब्लू। इसको हम ड्रैग करके यहाँ पे ले जाएंगे। ठीक है, सो दिस इज फ्राइडे। नाउ फ्राइडे के बाद क्या लिखा आरव?
Saturday. Okay, good. So close your mic. Very good. Jay, open your mic. Jay, which day comes after Saturday? Sunday. Sunday. So shall I drag this Sunday? And yes. Fit? Yes. Okay. Now, is it correct? Sabko ye correct lag raha hai? Kisi ko wrong lag raha hai? To bolo. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. No, if you feel it is wrong, then you speak. अगर आपको लगता गलत है तो आप बोलो. किसी को लग रहा है गलत है? Fine. Okay. So shall okay. I'm just. Hooray! That's correct. You know the correct order of the days of the week. So very good. Yippee! The train is running now. Yes, so the order was correct and that was the special train. Special क्या था? अगर उसको सारे बोगी को आप correct order में लगाएंगे तो अपने आप चलने लगेगी. That was the special thing, right? Okay. Now let's see next. Hey, look, Jiggy. We can attach these extra sleepers and extend the length of the train track. But how do we do that? For that, you have to arrange these sleepers in the correct order of the months of the year. Only then will the train run on the extended track. Can you help me and Pasha arrange the sleepers in the correct order of the months of the year? Drag and drop the sleepers in the empty slots in the correct order of the months of the year and click done. Okay, so children, now months of the year. We have already discussed this also, right? So how many months are there in a year, Ojas? How many months are there? 12 months. Right. And you have to see also this. First is, what is written? January. What is the spelling of January? January. January. First letter kya tha? J. Haan. अब आप यहाँ पे देख सकते हो. सो विच मंथ्स कम्स आफ्टर जनवरी? सो वेयर इज फेब्रुअरी? फोर्थ वन. यस, 1, 2, 3, 4. FEB, RUARY, रवि, फेब्रुअरी, है ना? So we will drag this and drop here. Okay, so January, then after January, February comes. Okay, now Purvansh, open your mic. Very good, Ojas. Yes, ma'am. कहाँ हो Purvansh? Yes. Now tell me, Purvansh, after February, which month comes after February? What will come here? March. March. What is the spelling? March. What is the spelling of February? FEBRUARY. Right. So March, where is March here? Tell me the number. Second number. Second number. This is first, this is second. So I will drag this and drop here. March. What is the spelling of March, Purvansh? M-A-R-C-H. M-A-R-C-H. Very good. Next is Kritika. Open your mic, Kritika. Yes, ma'am. So, after March, which month comes after March? April. April. What do we say? April. What is the spelling of April? April. Yes. So which month will come after April? May.
March. No. After April. May. है ना? That is May. Where is May written here? कहाँ है May? Seven. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So last we can say, na? This is May. Yes. Okay. Shall I drag it and drop it here? Yes. So what is the spelling of May? May. Very good. Right. So May. May. Now, Ananya Sahu, open your mic. Yes, ma'am. Ananya. Which month comes after May? Ananya, are you listening? Bol kyun nahi rahi ho? Which month comes after May? मई के बाद कौन सा मंथ आता है बेटा? पूछना नहीं है किसी से, अगर नहीं आता तो बोल दो मैम। जून। किससे पूछ के बता रही हो बेटा? मम्मी से। मैम को टीचर नहीं। तो आप बैठी हो या खड़ी हो? मैम बैठी हूँ। ओके, सो व्हाट इज द स्पेलिंग ऑफ जून अनन्या? जी यू एन ई। जी की जे। जी U-N-E. Yes, J-U-N-E. June. Okay. Now next. आपने मुझसे ही नहीं पूछा था। हाँ तो नहीं पूछा। जिससे नहीं पूछा वो माइक ऑन करके नहीं बोलेंगे कि आपने मुझसे नहीं पूछा, ठीक है? अभी क्लास खत्म नहीं हुई है प्रद्युम्न, अभी हो रही है क्लास। ये आप सबको सीखना होगा कि सबका नंबर आएगा। आपसे हमेशा पहले नहीं पूछूंगी मैम, किसी से भी पूछ सकती है और रेडी रहना है अपने आंसर के लिए। ओके, ऐसा तो हुआ नहीं कि पूरी क्लास खत्म हुई सिर्फ आपसे नहीं पूछा, आप एक अकेले छूट गए हो, ऐसा तो नहीं हुआ ना बेटा, है ना प्रद्युत? अभी बहुत से बच्चे जिनकी टर्न नहीं आई है, उसमें से आप भी एक हो, आपकी भी आ सकती है, उनकी भी आ सकती है। सो यू हैव टू वेट एंड लिसन, जब दूसरे आंसर कर रहे हैं तब आपको ध्यान से सुनना और खुद भी आंसर करना है, लेकिन माइक ऑफ करके करना और देखना है जो आपने आंसर किया वो सही था कि गलत था। ओके, और प्रद्युत समझ में आया? बोलो यस और नो। यस मैम। सो आश्रय श्रीवास्तव, ओपन योर माइक। यस मैम। आश्रय, विच मंथ कम्स आफ्टर जून? जुलाई। जुलाई। व्हाट इज द स्पेलिंग ऑफ जून? J U। कैमरा ऑन करके बोलिए बेटा, ऑफ क्यों कर देते हो कैमरा बार बार? हाँ ऑन है। ऑन है, ठीक है, दिख रहे हो अभी। ओके, J U L, सॉरी J J E एंड E, जून। एंड व्हाट इज द स्पेलिंग ऑफ जुलाई? J U L Y, जुलाई। Where is July written here? कहाँ है? कौन से नंबर पे? First. First number पे. उसको हम drag करेंगे and we will drop here. Right. Close your mic. Next is very good. Next I will ask from Aditya Sahu. Aditya is there? Aditya Sahu. Yes, ma'am. Yes, Aditya. So, which month will come after July? July. August. What is the spelling? A-U-G-U-S-T. Where it is written? कहाँ लिखा हुआ है? July के बाद. नहीं, यहाँ कहाँ लिखा हुआ है? इनमें से. इतनी दिख रही है? Third number पे. हाँ, third number. So we will take this and drag this and drop there, right? Good. So next is Karnika. Karnika is there? Yes, ma'am. Yes, Karnika. Which month? What is the spelling of September?
सितंबर आती है नहीं आती? नहीं आती तो कोई बात नहीं, मैं दूसरा क्वेश्चन पूछूंगी। मैंने आप बताइए, डू यू नो आपको पता है सितंबर की स्पेलिंग या नहीं पता है? तो हम दूसरा क्वेश्चन पूछेंगे बेटा। कर्णिका बोलो बेटा, नहीं पता? ओके ठीक है, तो मुझे बताओ अगस्त के बाद कौन सा मंथ आता है? अच्छा सारे जनवरी से स्टार्ट करो, स्टार्ट काउंटिंग एंड स्टार्ट नेमिंग देम। जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर। राइट, सितंबर आता है, ठीक है, ओके गुड। और सितंबर के बाद क्या आता है? अक्टूबर। देन उसके बाद बताइए। December, right? Okay. What are you doing, Pradyut? Putting your finger on your nose and putting in mouth? किसको दिखा रहे हो ऐसा करके? ओके नाउ कियांशी, कियांशी यस मैम, व्हिच मंथ कम्स आफ्टर सितंबर? अक्टूबर। अक्टूबर, व्हाट इज द स्पेलिंग ऑफ अक्टूबर? ओ सी टी ई ओ बी ई आर। फिर से बोलो, स्पीक अगेन। O C T O T O B E R। Yes, तो आप कैसे लर्न कर सकते हैं? O C O T O T B E R, बर October। So it will come here October। Now what is the spelling of September, Kianshi? S E P T E M B E R, S E P sep T E M tem B E R bar sep tem. Okay, right. Ananya, your mic is on. Okay, Kianshi, very good. Now, yes. After Kianshi, Divyanshi, open your mic. Yes, Divyanshi. Which month comes after October? November. What is the spelling of November? नवंबर। स्पेलिंग बताइए उसकी। N O V E M B E R। वेरी गुड, नवंबर, राइट। सो दिस इज नवंबर रिटन हियर एंड विल ड्रैग एंड ड्रॉप हियर, राइट। नाउ प्रद्योत, ओपन योर माइक। यस मैम। व्हिच मंथ कम्स आफ्टर नवंबर? December. What is the spelling? B E C E M B E R. Very good. December. Right. So this is done. So we'll do done. Hooray! That's correct. It's so much fun to see the train running. Thanks for helping us out, Fritz. तो देखा आपने, मजा आया आपको? दिस वॉज रियली फन एंड लेट्स सी द क्विज। ओके टाइम इज आउट, सो लेट मी लॉग इन अगेन।
We were in class 2 maths. My fun day. Video is over, right? We will do quiz. Okay, so जिससे पूछूंगी वो बताएगा, ठीक है? So I will ask from Pranil. Pranil is there? Yes, ma'am. Yes, Pranil. आपको मुझे first question read करके बताना है, उसका answer भी बताना है. Read the first question written here. दिख रहा है आपको screen? No, ma'am. Okay, ठीक है, I will read for you. On which of the following days do you have a holiday every week? Monday, Wednesday, Sunday, Friday. So when do we have holiday every week? Sunday. Sunday. So B is the correct answer. Okay, very good. Question number 2. Okay, 1 minute. Submit karna padega pehle. Right. Number 2. Okay, close your mic. Pranil. Then Surya Pratap. Surya Pratap, open your mic. Hai nahi hai Surya Pratap? Yes, ma'am. हाँ बेटा, बहुत देर से माइक और आपने दो जगह से ज्वाइन कर रखा है, अब एक जगह से आपने लीव किया. ओके, ठीक है. नाउ टेल मी, इन विच मंथ डू वी सेलिब्रेट क्रिसमस? सूर्य प्रताप, इन विच मंथ डू वी सेलिब्रेट क्रिसमस? तो ऑप्शन है आपके पास, दिसंबर, जनवरी, मार्च, अप्रैल. तो क्रिसमस कब सेलिब्रेट करते हैं, किस मंथ में? सूर्य बताओ, दोबारा बोल दो. व्हेन डू वी सेलिब्रेट, इन विच मंथ वी सेलिब्रेट क्रिसमस? क्रिसमस जो है वो हम कौन से मंथ में सेलिब्रेट करते हैं? आपका कैमरा ऑफ है क्या सूर्य प्रताप? आप दिख नहीं रहे मुझे. यस Yes, ma'am. क्यों ऑन करी, ऑफ क्यों करके रखते हो? ऑन कर लिया. हाँ, अभी दिख रहे हो. ऑन करके ही क्लास अटेंड करनी है, ठीक है? बोलने के लिए वेट मत किया करिए आप लोग. चलो बताओ, क्रिसमस कौन से मंथ में सेलिब्रेट होता है? पता है आपको इसका आंसर या नहीं पता है? अगर नहीं पता तो हम फिर किसी और से पूछते हैं. बताओ. मैं अभी रुक जाओ पूर्वांश, लेट हिम आंसर. सूर्य प्रताप, दिसंबर, राइट? यस, सो वी विल टेक दिसंबर. ओके, देन सबमिट करेक्ट आंसर. नंबर 3, थर्ड क्वेश्चन इज, मैं किससे पूछूंगी? राम से. राम शर्मा क्लास में है? राम, हाँ है. ओपन योर माइक राम. राम, आपको ये क्वेश्चन दिख रहा है अभी. इफ टुडे इज संडे, व्हाट डे वाज इट यस्टरडे? अगर आज संडे है तो कल कौन सा डे था? मंडे. कल जो चला गया, कौन सा दिन होगा नहीं पूछा मैंने. टुमोरो नहीं पूछा. टुमोरो और यस्टरडे का मतलब पता है ना आपको? टुमोरो मतलब जो कल आएगा और यस्टरडे मतलब जो कल हो चुका है. ये सबको पता होना चाहिए, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ यस्टरडे एंड टुमोरो, राइट? सो इट वाज सैटरडे. करेक्ट आंसर राम. ओके, नाउ फोर्थ क्वेश्चन आई विल आस्क फ्रॉम गतिक. गतिक, गतिक जैन, गतिक है? हाँ, ओपन योर माइक गतिक. गतिक, ओपन योर माइक.
यस मैम यस बहुत टाइम लगाते हो बेटा आप माइक ऑन करने में आप और सूर्य प्रताप और एक दो बच्चे हैं कुछ प्रॉब्लम है क्या गतिक माइक इतना लेट क्यों ऑन होता है आपका माइक पर प्रॉब्लम आप रहते हो ना क्लास में सुनते हो ना जो मैं पढ़ा रही हूँ यस मैम यस ठीक है तो गतिक क्वेश्चन इज If yesterday was Monday, what day is tomorrow? आपके घर में बहुत आवाज आ रही बेटा आप कैसे पढ़ाई करते हो पहले मम्मी को बताना आप मैम क्वेश्चन क्या है आप माइक क्लोज कर दो आपसे क्वेश्चन नहीं पूछूंगी मैं क्योंकि आपके घर में बहुत आवाज आ रही है तो आपको सुनाई नहीं देगा और आपको समझ में भी नहीं आएगा ठीक है क्लोज योर माइक और मम्मी को बताना कि मैम ने ऐसा बोला है इतना साउंड आ रहा आप कैसे पढ़ाई करते होंगे प्रनील वेयर आर यू दिख ही नहीं रहे हो माइक कैमरे को ऐसे रखो कि आप मुझे दिखो अगर yesterday का मतलब क्वेश्चन समझ में आया प्रनील आपको पहले बताओ मुझे अगर मैं इसको हिंदी में ट्रांसलेट नहीं करूं तो आपको क्वेश्चन समझ में आया क्या यस और नो मैम नहीं आएगी आवाज नहीं आएगी ठीक है रुको मैं भैया पूछती हूँ आपसे गतिक प्रनील आप बताइए मुझे क्वेश्चन समझ में आया या नहीं माइक ही नहीं ओपन नहीं आया ना ठीक है गतिक अब आप सुनो इस क्वेश्चन को ठीक है फिर आंसर करना इफ Yesterday was Monday. What day is it tomorrow? अगर कल मंडे था ठीक है अगर कल मंडे था तो कल क्या होगा कल वाला दिन कौन सा होगा कौन दादा कल वाला दिन कि आज वाला दिन कल वाला कल मंडे था ठीक है तो कल जो आएगा वो कौन सा डे होगा कल मंडे था कल जो डे आएगा वो कौन सा हाँ हाँ राइट तो कौन सा होगा अच्छा ठीक है कल मंडे ट्यूसडे नहीं कल मंडे था तो आज क्या होगा अगर कल मंडे होगा कल मंडे था तो आज कौन सा दिन होगा आप बताओ गतिक मंडे के बाद क्या आता है मैम संडे मंडे ट्यूसडे तो आज ट्यूसडे होगा तो कल क्या होगा फिर ट्यूसडे के बाद ट्यूसडे के बाद Wednesday. हाँ तो ये क्वेश्चन का आंसर होगा वेडनेसडे बिकॉज कल था मंडे तो आज तो ट्यूसडे हो जाएगा उसने आज नहीं पूछा है गतिक उसने पूछा कल क्या होगा तो आपको पहले देखना है कल मंडे था तो आज ट्यूसडे होगा तो फिर कल क्या होगा वेडनेसडे अगर यहाँ पे पूछा डे आफ्टर टुमारो तो क्या होता है थर्सडे है ना ओके सो नेक्स्ट क्वेश्चन मैम मे आई गो टू वॉशरूम यस गो रितेश रितेश से एक भी क्वेश्चन नहीं पूछा मैंने रितेश इज देयर क्लास में है नहीं है क्लास में समर्थ आप ये क्वेश्चन सुनो फिर माइक ऑन करना ठीक है पहले आप क्वेश्चन सुनिए नहीं तो आपका माइक ही बहुत
प्रॉब्लमेटिक है. ओके राहुल, सब लोग सुनेंगे, सब लोग इसका आंसर सोचेंगे, मैं फिर किसी से पूछूंगी. राहुल वेंट फॉर अ हॉलीडे इन द मंथ ऑफ मे. हिज फ्रेंड प्रिया वेंट फॉर अ हॉलीडे टू मंथ्स लेटर. लेटर मतलब बाद में. When did Priya go on a holiday? So Priya कौन से मंथ में हॉलीडे गई थी? समर्थ सोच के बताओ. ओजस आप भी बताइए सोच के. ओके अगस्त आप कह रहे हैं. राहुल कौन से मंथ में गया था? मई में गया था. ठीक है. His Priya for a holiday 2 months later. दो महीने बाद मतलब मई जून. मई और जून के बाद जुलाई है ना. तो जुलाई इज द आंसर. लेट्स सी एंड सबमिट कर देते हैं हम. 5 of 5 ऑल करेक्ट. जुलाई क्यों जुलाई होगा, अगस्त क्यों नहीं होगा? क्योंकि मई को भी काउंट करेंगे ना. मई और जून दो महीने के बाद कौन सा आएगा? जुलाई आएगा. आपने क्या किया था? जून जुलाई काउंट किया और फिर अगस्त आ गया आपका. तो हम आपने किसको छोड़ दिया था? मई को. क्योंकि राहुल कौन से महीने में हॉलीडे गया था? मई में गया था. तो मई को काउंट करेंगे और उसके बाद जून आता है तो जून को भी काउंट करेंगे. 2 months हो गए. अब उसके बाद 2 months later means उसके बाद कौन सा मंथ आएगा? जुलाई. जुलाई विल बी द करेक्ट आंसर. सो वेरी गुड चिल्ड्रन, आज हम लोगों ने सबने अच्छे से ये क्विज भी किया, मंथ्स भी किया और डेज भी किया. आई होप कि अब आपको कोई डाउट नहीं रहेगा मंथ्स और डेज में. ठीक है, किसी को कोई डाउट बचा है क्या? No, आप सबको पता चल गया व्हाट कम्स आफ्टर विच डे, विच कम्स विच मंथ, कम्स आफ्टर विच मंथ. यस कियानिशी. मैम आपने मुझसे क्वेश्चन क्यों नहीं पूछा? पूछा था ना कियानिशी, डेज वाला पूछा था ना. ठीक है, तो मंथ्स वाला पूछ लिया ना, एक क्वेश्चन पूछ लिया. सब एक ही क्वेश्चन पूछ सकते हैं ना एक बच्चे से कियांशी. ओके मैम. हाँ सबसे तो एक टाइम पे एक ही क्वेश्चन नहीं पूछ सकते ना बेटा, राइट? यस. सो अब नेक्स्ट डे व्हाट वी विल, मैम क्या करना है अब हमने? मैं आपको भेज दूंगी. ठीक है. ओके वर्क आपको भेज दिया जाएगा, आप कर. ओके राइट. सो नाउ Anyone is having any doubt? किसी को कुछ पूछना आज की क्लास में, कुछ समझ में नहीं आया हो तो, या किसी को कोई कंफ्यूजन आ रहा हो तो पढ़ाई करते वक्त मैथ्स में? टेबल सबने लर्न कर लिया 7 तक ना? यस राम. बेटा कियांशी राम बोल रहा है, पहले उसको बोल लेने दो. आ राम मीटिंग है. आज कौन सा डे है? ट्यूजडे नहीं, आज तो फ्राइडे है. आपकी मैम ने भेजा है क्या इनविटेशन? आपको मेल मिला है कुछ? अच्छा तो फिर वो भेज देंगी, होगी अगर उन्होंने बोला होगा ना तो होगी. टाइम बताया था? 12. अच्छा ठीक है, तो फिर 12 को होगी इसका मतलब. ठीक है. ओके लेट्स मैम मुझे पेज नंबर 67 विद पीपल व्हाई. मैम पता है मैम टेक्स्ट बुक तो नहीं है, फिर से पढ़ो क्वेश्चन. एक मिनट जय जय रुक जा, पहले उसको बोले. Which you did? No. Bye. जय जय माइक ऑफ करो बेटा. जय आप भी माइक ऑफ कर लीजिए. आप लोग को पता है ना कि माइक ऑफ करना होता है. मैम पता है, मैम पता है राम है ना, जब आप नहीं थी ना, जब राम है ना गेम खेल रहा था फोन में. अच्छा ठीक है, अभी माइक ऑफ करके.
यस आदित्य साहब आप कुछ बोल रहे थे, बाकी लोग माइक ऑफ कर लीजिए. यस आदित्य, डू यू लाइक एंड व्हाई? व्हिच डे डू यू लाइक एंड व्हाई, ये क्वेश्चन है. नहीं मैम, व्हिच डे डू यू लाइक मोस्ट व्हाई. ठीक है, व्हिच डे यू लाइक मोस्ट व्हाई, है ना. तो आपको कौन सा दे, आपको कौन सा डे सबसे ज्यादा अच्छा लगता है और क्यों लगता है, वो लिखना है आपको. मैम इसमें व्हाट इज द डे टुडे. हाँ तो आज कौन सा डे है, व्हाट इज द डे टुडे. आज आज फ्राइडे. हाँ सो दैट फ्राइडे. ठीक है मैम, इट यस्टरडे. तो कल कौन सा डे था, आज फ्राइडे, कौन सा था. थर्सडे. थर्सडे था. विच डे विल इट बी टुमारो. तो कल कौन सा होगा. कल सैटरडे. हाँ तो ये तो आपको आता है, फिर क्यों पूछ रहे हो, ये खुद से करिए आप. okay. फिर इसकी पिक भेज दीजिएगा, ठीक है, मेरे नंबर पे भेज दीजिएगा. ओके मैम. ओके, टेक्स्ट बुक में जो फिलिंदा ब्लैंक्स है वो सबको करने ही बेटा. Okay, now let's do Shanti Path. Join your hands, children. Close your eyes. Bye, ma'am. Okay, see you. See you, ma'am.